यामाहा YBR 125 जो कि इब्तदाई तौर पर 1,29,400 रुपए में लॉन्च की गई थी, रुपए की कदर में कमी और बढ़ती पैदावारी लागत की वजह से 4,71,500 रुपए तक पहुंच गई थी। 2012 में यामाहा ने कराची के बिन कासिम इंडस्ट्रियल पार्क में एक नए असेंबली प्लांट में 15 करोड़ डॉलर की सरमायाकारी का ऐलान किया था। ये प्लांट सालाना 45,000 यूनिट तैयार करने और 10 वर्षों में 85% मकामी पुर्जाजात के अहदाफ को हासिल करने की तवक्को पर बनाया गया था। उस वक्त कंपनी ने 25% मकामी पुर्जाजात के साथ शुरुआत की और पहले मरहले में असेंबली और दफ्तरी काम के लिए तकरीबन 200 मुलाजमीन भर्ती किए थे। माली साल 2016 में 2 पहिए वाली सवारी की असेंबलिंग शुरू हुई और कंपनी ने बिल तरतीब 20,100 यूनिट तैयार किए